बड़ी खबर बलरामपुर से है। गैर कानूनी मजार का इल्जाम के बाद ये कार्रवाई की गई। इंतजामिया ने मजार पर बुलडोजर चलाया है। सरकारी जमीन पर गैर कानूनी मजार बनाने का इल्जाम लगा। बलरामपुर से ये पूरी खबर सामने आई, जहां इंतजामिया ने उतरोला एरिया में सरकारी जमीन पर मजार बनाने के इल्जाम में बुलडोजर चलाकर मजार को जमींदोज कर दिया। ये बुलडोजर कार्रवाई उतरोला बस्ती राजमार्ग पिपरा रामगांव में हुई है। आपको बता दें कि पुलिस इंतजामिया धर्मराज मौर्य के कत्ल के सिलसिले में नामजद वारिस अली और उसके बेटे समेत मुलजिम के खिलाफ पुलिस से कार्रवाई कर रही है। हत्याकांड में अब तक 7 मुलजिमों को गिरफ्तार कर जेल भी भेजा जा चुका है। उधर यूपी